ये हमारे पास एक पेशेंट आया है आज, जो कि स्पाइनल कॉर्ड इंजरी का पेशेंट है, जिनकी रीढ़ की हड्डी पर चोट लग चुकी है गिरने की वजह से। खास करके ये ध्यान रखना है, ऐसे मरीज को जब भी उठाना है तो उसकी रीढ़ की हड्डी जो है वो मुड़नी नहीं चाहिए। वो मुड़ेगी तब जब आप नीचे गद्दा रख के उठाएंगे या सीधा टांगों से पकड़ के उठा लेंगे। ऐसे मरीज को उठाने के लिए स्पाइनल बोर्ड आते हैं, जो कि आपको सर्जिकल की शॉप पर मिल सकते हैं। वो स्पाइनल बोर्ड को लेकर उसके साथ मरीज को बांध कर, बेल्ट बांध कर ही लिफ्ट करें और गाड़ी में डालें, सो दैट स्पाइनल कॉर्ड इंजरी और ना हो और ज़रा नसें दब्बे कटे ना और मरीज को आगे